अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास सेट है नोकिया का और ये आज मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये चार्जिंग नहीं कर रहा, ये मैं आपको दिखा देता हूँ चार्जिंग पे लगाकर। और इसका आज मैं आपको चार्जिंग जैक जो होता है ये मैं आज आपको चेंज करके दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, आपने वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। ये आप चेक कर सकते हैं, ये सेट चार्जिंग नहीं कर रहा। चलें, ये मैं और सेट आपको ये डाटा केबल के साथ लगा के दिखा देता हूँ। ये चेक करें दोस्तों, ये सेट चार्जिंग कर रहा है, ठीक है ना। जो इसकी केबल होती है ये इसके अंदर करंट आ रहा है, लेकिन आगे जो इसका जैक होता है ये वर्क नहीं कर रहा। मैं आपको दोबारा फिर दिखा देता हूँ। जो इसका चार्जिंग जैक होता है ये टूटा हुआ है, ठीक है ना, ये वर्क नहीं कर रहा सही तरीके से। चलें दोस्तों, ये मैं आपको खोल के ये चार्जिंग जैक जो इसका होता है ये मैं नया डाल के आपको चेक करवा देता हूँ।